जय जगन्नाथ स्वागत करुच्ची ए फॉर अनिकेत चैनल को एबे जहाँ कि लेटेस्ट अपडेट आसूची आम आईएमडी बा भारतीय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ कि आसंता 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत आम ओडिशार किछि जिला मानकरे विजिबिलिटी लो रहिबो ता माने दूरदृश्य मान हेबो नाही। कारण कौन प्रबल मात्रा रे घन कुहुड़ी पड़िबा सहित हालकारु मध्यम धरणर वर्षा हेबार संभावना अछि। ता छडा उपकूल ओडिशा एवं उत्तर ओडिशार किछि जिला मानकरे आसंता 3 दिन मध्यरे वर्षा हेबार मध्य संभावना अच्छी। तो कौ जिला मानकरे केते प्रबल वर्षा हेबार संभावना अच्छी और कौ जिला मानकरे घन कुहुड़ी सहित वर्षा मध्य हेबो ए सब को जानिबा पई निश्चित भिडियोटी को शेष पर्यंत देखिबा सहित एबे ही भिडियोटी को समस्ते गोटे गोटे लाइक कर दियंतु। जो भाई माने जो सांग माने जदि आज नुआ करी चैनल को आसीथिबे चैनलटी को सब्सक्राइब करके पाखरे आसीतबा घंटीर आइकन दबाई दियंतु। पर्टिकुलाली आपण मानक जिला मानकरे आपण मानक एरिया मानकरे वर्षा बन्या बात्या शीत कुहुड़ी मरुड़ी सबुथिर फास्ट आउ लेटेस्ट अपडेट आपण मानक पाखरे पहुँची जिवो। डेरी न करी आरंभ करिबा कोन एबे जहाँ किछि लेटेस्ट अपडेट आसुछि आम इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट बा भारतीय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफरु कि बंगोपसागर रे उत्तर बंगोपसागर रे एक गुरुचाप वलय सृष्टि होइछि जार प्रभाव रे आम ओडिशार किछि जिला मानकरे घन कुहुड़ी पड़िबार संभावना अछि। घन कुहुड़ी पड़िले असुविधा कौन हम आपण मैंने समस्ते जानती अकस्मात दुर्घटना हेबार संभावना अच्छी। कहीं दूरदृश्य मान कमी जाए बा विजिबिलिटी लो हो जाए जो कि दुर्घटना हेबार संभावना अच्छी। हठात बा आकस्मिक दुर्घटना हेबार मध्य संभावना अच्छी। से आपण मैंने निहाती सतर्कता अवलंबन करने सहित सचेतन मध्य रुहतु जो कि वेदर फोरकास्ट डिपार्टमेंट तरफ पाखापाखि 7 ରୁ 8 जिला मानकु येलो वार्निंग बा हलदिया सतर्क सूचना मध्य जारी करा जायछि। कौन सतर्कता अवलंबन करेंगे रास्तार गला बेले लाइट निश्चित ऑन करेंगे हॉर्न भी मझे मझे बारंबार बजेबे ता छड़ा स्लो ड्राइव करेंगे ताने धीरे गाड़ी चलेबे। आपण समस्ते जमी जानती स्लो ड्राइव सेव लाइफ ओके से आपण मैंने निहाती सुरक्षित जमी रे सेमती गाड़ी चलेबे। ता छड़ा आपण मैंने जानिकी रखु कौ जिला मानक अधिक मात्रा कुहुड़ी बा घन कुहुड़ी पड़िबार संभावना अच्छी। से सबु जिला गुड़िक है केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक ढेंकानाल अनुगुल कटक एवं कंधमाल ए सबु जिला मानकरे घन कुहुड़ी पड़िबार संभावना अच्छी। आ कुहुड़ी सहित हाल्का झिपिझिपि वर्षा हो पारे सबुआड़े नुहे किछि स्थान रे हाल्का झिपिझिपि वर्षा हेबार संभावना अच्छी। किंतु किछि जिला मानकरे वर्षा हेबो भल वर्षा हेबो स्वल्परु मध्यम धरणर वर्षा हेबार मध्य संभावना अच्छी। आपण माने जेमिति देखिबा पई पाउथबे गत काली ठारु नेकी आज पर्यंत गत काली ऊपर बेला ठारु नेकी आज भी मध्य देखुथबे किछि जिला मानकरे पाग आंशिक मेघुआ अच्छी ओके ता माने वर्षा हेबार संभावना अच्छी। वर्षा एते मात्रा रे हबोनी कि बन्या सृष्टि हेबो किंबा जलबंदी सृष्टि हेबो सेमिति जमार नुहे। वर्षा है माने असुविधा कौन हम ना वर्तमान जो धान चाष होती धान चाष प्रभावित होबार संभावना अच्छी। ता छड़ा वर्षा परे परे थंडार परिमाण हठात वृद्धि पाइब ओके जानिकी रखंतु प्रथमे कौ जिला मानकरे वर्षा हेबार संभावना अच्छी। से सबु जिला गुड़िक है केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर एवं भद्रक ए 4टी जिला मानकरे वर्षा हेबार संभावना अच्छी आसंता 3 दिन जाए। ता छड़ा जाजपुर जिले में किसी स्थान रे हल्कार मध्यम धरणर वर्षा हेबार मध्य संभावना अच्छी जाजपुर और केन्द्रापड़ा जिले में ओके। ता छड़ा वर्षा परे परे आपण माने भाबंतुनी कि आसंता 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत घन कुहुड़ी किसी जिला मानकर रहिबो। घन कुहुड़ी आगकू मध्य जारी रहिबो। डिसेम्बर जनवरी मास आसुछि डिसेम्बर जनवरी मास सबुठारु अधिक घन कुहुड़ी देखबा पई मिलिबो। सेति पई आपण माने निहाती सतर्क सचेतन रहिबे। आ जदि आसंता 3 ରୁ 4 दिन जाय वर्षा हुए ताहले वर्षा हेबा समय रे आपण समस्त जेमिति जानती पारद तलकू खसे नहीं ता माने ठंडा अनुभूति हेब नहीं। शीत दिन रे वर्षा हेले गरम लागिबो आउ शीत दिन रे जते खरा टाण हेबो सेते अधिक ठंडा लागिबो। तेणुकरी आसंता 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत ठंडा एते मात्रा रे पड़िबो नहीं बा शीत अनुभूत हेब नहीं। आगकू जदि 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत वर्षा हुए ताहले वर्षा परे परे हठात शीत पड़िबार संभावना अच्छी। सारा राज्य में शीतर लहरी खेलीजिबो आउ पाखापाखि 4 ରୁ 5 डिग्री पर्यंत पारद तलकू खसिबार संभावना अच्छी। आपण माने अनुमान लगे पारुथबे एका बेले 4 ରୁ 5 डिग्री तलकू खसिला माने पारद केते मात्रा रे शीत पुणी हठात पड़िबो ओके। सेति पई आपण माने आगकू आसुथबा घन कुहुड़ी वर्षा आउ शीत पई अलर्ट रुहंतु। आपण मानक एरिया मानकरे वर्तमान
पाग मेघुआ अच्छी कि कोहला पाग करिछि कि खरा टाण करिछि निहाती गोटे कमेंट लिखतु भिडियोटी को जेकोसी एरिया जो मैंने भी देखुए समस्त जानीपारे कि आम ओडिशा रे कौ जिला मानक कौ स्थान मानक पाणीपागर सूचना कौन अच्छी ता छड़ा वेदर फोरकास्ट डिपार्टमेंट तरफ आउ जहाँ किसी लेटेस्ट अपडेट आसो सांगे सांगे अपलोड करदेवी आपण पाखे पहुँच से जो मैंने भी चैनल टी सब्सक्राइब करनथिबे निहाती चैनल टी सब्सक्राइब करके पाखे आसुवा घंटीर आइकन दबाई दिंतु केबे ना केबे ए चैनल आपंकर काम आसीपे वीडियो भल लगी समस्त पाखक सेयार करने सहित वीडियो को गोटे छोटिया लाइक देवाई भूलें शेष जाए वीडियो को देखिए समस्त को पुणी थे हृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय जगन्नाथ, वंदे मातरम।